Hello friends, I am Sharmila. Today we are going to study a next topic of a lesson towards green energy. And today's topic is generation of a electrical energy. तो आज हम electrical energy को कैसे produce किया जाता है, कैसे generate किया जाता है, उसके बारे में study करने वाले हैं. Most of the electric power plants are based on the principle of a electromagnetic induction. तो most of the electrical power plant में electromagnetic induction के through ही electricity generate की जाती है, जो method Michael Faraday इन्होंने invent किया था. तो ये Michael Faraday ने invent किया हुआ electromagnetic induction क्या है वो हम देखते हैं. According to this principle यानी कि Michael Faraday का principle, whenever the magnetic field around a conductor change, a potential difference is generated across the conductor. तो last video में हमने देखा था कि कैसे magnetic field create किया जाता है. तो whenever the magnetic field around the conductor changes, यानी कि ये जो conductor है उसके around हमने जो magnetic field create किया था, वो magnetic field अगर हमने change किया तो वहाँ पे potential difference generate होता है. कहाँ पे? Conductor के across. तो conductor के यहाँ पे potential difference generate होने से electricity flow होने लगती है. Field around the conductor can be changed in two ways. अभी यहाँ पे ये जो field create किया है हमने, magnetic field create किया है conductor के around, उसको change करने के दो methods हैं. तो यहाँ पे देखते हैं, if a conductor is stationary and a magnetic field is rotating, field around the conductor changes. तो first condition में बताया गया है कि अभी हमें conductor को stationary रखना है, conductor को move नहीं करना है. And the magnet is rotating. यहाँ पे हमें magnet को rotate करना है ताकि यहाँ पे potential difference create हो जाए. And the field around the conductor changes. तो ऐसा करने से conductor के around जो magnetic field है वो change होता है. और दूसरी method है, और if a magnet is stationary, अभी second case में हमें magnet को stationary रखना है, magnet को move नहीं करना है, but the conductor is moving, then also the field around the conductor will change. अभी second case में magnet को stationary रखना है और conductor को move करना है, तो ऐसे करने से भी यहाँ पे potential difference create हो जाता है and magnetic field change हो जाता है. The field around the conductor will change. Thus, in both the cases, a potential difference is created across the conductor. The electrical power generating machine based on this principle is called as a electric generator. तो इस तरह से इसका potential difference दोनों भी method में से किसी भी एक method से potential difference change करते हैं, तो हमें the electrical power generating machine based on this principle is called as a electric generator. तो electric generator ये एक ऐसी machine है जो Michael Faraday के ये principle के ऊपर based है, उसके बारे में हमें study करना है. Electric generator ये एक ऐसी machine है जो Michael Faraday के principle के ऊपर based है, जो electrical power generating machine है. तो हमने देखा कि इलेक्ट्रिकल पावर जनरेशन मशीन जो माइकल फैराडे के प्रिंसिपल पे बेस्ड है उसे इलेक्ट्रिक जनरेटर कहा जाता है. अभी हम यहाँ पे देखते हैं, सच लार्ज जनरेशन आर यूज्ड इन अ कमर्शियल पावर जनरेशन प्लांट. टर्बाइन इज यूज्ड टू रोटेट द मैग्नेट इन द जनरेटर. जब भी हमें कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू एक्स्ट्रा क्वांटिटी में यानी कि बहुत ज्यादा क्वांटिटी में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करनी होती है, तभी हम ऐसे जनरेशन का यूज करते हैं, ऐसे जनरेटर्स का यूज करते हैं. टर्बाइन इज यूज्ड टू रोटेट द मैग्नेट इन द जनरेटर. टर्बाइन हैज अ ब्लेड्स. व्हेन अ फ्लो ऑफ अ लिक्विड और अ गैसेस इज डायरेक्टेड और द ब्लेड ऑफ द टर्बाइन, इट रोटेट्स एज शोन इन अ फिगर 5.2. बिकॉज ऑफ द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द फ्लो दिस टर्बाइन इज कनेक्टेड टू द इलेक्ट्रिक जनरेटर. Thus the magnet in the electric generator start rotating and electric energy is produced. तो यहाँ पे हम डायग्राम में देख सकते हैं 5.1 ये डायग्राम में दिखाया गया है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन. ये सर्किट में यहाँ पे एक वोल्ट मीटर लगाया हुआ है और
यहाँ पे ये सर्किट है, यहाँ पे हम कॉइल देख सकते हैं, यहाँ पे इसका पॉजिटिव टर्मिनल है, यहाँ पे उसका निगेटिव टर्मिनल है, यहाँ पे एक मैग्नेट रखा गया है, यहाँ पे ये मैग्नेट रखा गया है और ये मैग्नेट की वजह से यहाँ पे मैग्नेटिक लाइन्स यानी कि मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हुआ है। तो ये लाइन ऑफ फ्लक्स है जो कि नॉर्थ टर्मिनल से निकलकर साउथ टर्मिनल तक एंड होती है। यहाँ पे बीचों बीच में ये जो दिख रहा है वो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है। तो यहाँ पे ये मैग्नेट की वजह से इसमें ईएमएफ इंड्यूस किया जाता है, ईएमएफ यानी कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स इंड्यूस किया जाता है। तो इस तरह से ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बारे में हमने देखा। अभी हम यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट डायग्राम में जो है वो है स्कीमेटिक ऑफ अ इलेक्ट्रिक जनरेटर। यहाँ पे हम डायग्राम में देख सकते हैं कि यहाँ पे ये एक जो कॉइल है वो सर्कुलर अरेंजमेंट में यहाँ पे अरेंज की गई है। यहाँ पे इसके ये कॉइल को रोटेट करके यहाँ पे अरेंज किया गया है। यहाँ पे एक मैग्नेट रखा है, ये इसका साउथ पोल है, ये इसका नॉर्थ पोल है और यहाँ पे ये जो कॉइल है ये इस तरह से अरेंज की गई है, यानी कि जब इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होगी तो ये पॉजिटिव टर्मिनल से लेकर ये ऐसे रोटेट होके ये निगेटिव टर्मिनल तक पहुंच जाती है और ये जो बीचों बीच में है वो है मैग्नेट, रोटेटिंग मैग्नेट। अभी ये जो डायग्राम है यहाँ पे, ये डायग्राम में हम देख सकते हैं कि ये स्टीम टर्बाइन है। ये स्टीम टर्बाइन में ये नोजल के थ्रू वेरी हाई स्पीड से यानी कि काइनेटिक एनर्जी का यूज करके लिक्विड या गैसेस, यहाँ पे हमने देखा था लिक्विड और गैसेस, उसके ऊपर ये जो टर्बाइन के ब्लेड्स है, ये उस टर्बाइन के ब्लेड्स के ऊपर बहुत ज्यादा हाई वेलोसिटी से ये पोर किए जाते हैं और ये बहुत हाई वेलोसिटी होने की वजह से ये टर्बाइन रोटेट होने लगता है। अभी जैसे ही ये टर्बाइन रोटेट होने लगता है और इसके बीच में ये जो शाफ्ट लगाया हुआ है, ये शाफ्ट को हम ये इलेक्ट्रिक जनरेटर से ज्वाइन करते हैं। तो ये इलेक्ट्रिक जनरेटर को ज्वाइन करेंगे तो यहाँ पे ये टर्बाइन की वजह से, ये यहाँ पे जनरेटर को ज्वाइन करने की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस्ड होती है और ये जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस्ड होती है वो यहाँ से हम यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये अरेंजमेंट दिखाई गई है। अभी हम यहाँ पे देखते हैं, दिस मेथड ऑफ इलेक्ट्रिक एनर्जी जनरेशन कैन बी रिप्रेजेंटेड एज बिलो। दस टू जनरेट द इलेक्ट्रिसिटी बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन वी नीड अ जनरेटर। तो इस तरह से हमें अगर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करनी है तो हमें जनरेटर की जरूरत होती है। टू रोटेट अ जनरेटर, अभी ये जो जनरेटर है इसे रोटेट करने के लिए हमें टर्बाइन की जरूरत होती है। टू रोटेट द जनरेटर वी नीड अ टर्बाइन एंड टू ड्राइव द टर्बाइन, अभी ये जो टर्बाइन है उसको घुमाने के लिए, उसको रोटेट करने के लिए वी नीड एन एनर्जी सोर्सेस, यहाँ पे हमें एनर्जी सोर्सेस की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पे जो सोर्सेस हम यूज करने वाले हैं वो अलग अलग फॉर्म में भी हो सकते हैं। बेस्ड ऑन विच टाइप ऑफ एनर्जी सोर्स इज यूज टू रोटेट द टर्बाइन, देयर आर अ डिफरेंट टाइप्स ऑफ अ पावर जनरेटिंग स्टेशन। तो यहाँ पे हम कौन सी एनर्जी यूज कर रहे हैं ये टर्बाइन रोटेट करने के लिए, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि किस टाइप का पावर जनरेटिंग स्टेशन है वो। दस द डिजाइन ऑफ द टर्बाइन यूज इन अ डिफरेंट टाइप्स ऑफ अ पावर स्टेशन इज ऑल्सो अ डिफरेंट। तो यहाँ पे हर एक टर्बाइन का जो डिजाइन होता है वो भी अलग अलग होता है, डिपेंड्स ऑन द पावर स्टेशन। तो ये हर एक पावर स्टेशन भी अलग अलग होते हैं। यहाँ पे हम डायग्राम में देख सकते हैं कि इन्होंने फ्लो चार्ट के थ्रू दिखाया गया है, प्रॉपर एनर्जी सोर्स टू रन अ टर्बाइन। यहाँ पे एक पर्टिकुलर एनर्जी सोर्स यूज किया जाता है टर्बाइन को रोटेट करने के लिए। फिर टर्बाइन जब ही रोटेट होने लगता है तो टर्बाइन को जनरेटर से कनेक्ट किया जाता है और जनरेटर को कनेक्ट करने के बाद उसमें जो एनर्जी क्रिएट होने वाली है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज किया जाता है। इस तरह से हमने जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बारे में स्टडी कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम थर्मल एनर्जी बेस्ड
इलेक्ट्रिकल पावर स्टेशन के बारे में स्टडी करेंगे। अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी क्वेरीज है तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि मैं आपके डाउट सॉल्व कर सकूं। और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।